सब्सक्राइब कीजिए डॉक्टर आई अंसारी के चैनल को और उसके बाद दबाइए बेल आइकन को हमारी नई वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। हाय दोस्तों, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। दोस्तों, आज हम इस वीडियो में जानेंगे कि स्टेथोस्कोप का जो साउंड है वो अलग अलग डीज में किस प्रकार का सुनाई पड़ता है। तो यदि आप इस जानकारी को जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को अंत तक देखिए। दोस्तों, एक नॉर्मल ब्रीथ साउंड स्टेथोस्कोप से इस प्रकार का सुनाई पड़ता है। लेकिन यदि किसी पेशेंट को निमोनिया, क्रोनिक ब्रोंकाइटिस, सिस्टिक फाइब्रोसिस या फिर सीओपीडी यानी क्रोनिक ऑब्स्ट्रक्टिव पल्मोनरी डिजीज है, तो उस प्रकार के पेशेंट के चेस्ट में एंड पीठ में स्टेथोस्कोप को रखकर सुनने पर जो साउंड है वो इस प्रकार का सुनाई पड़ेगा। तो दोस्तों, अभी आपने जो साउंड सुना उस साउंड को मेडिकल टर्म में रोंची कहते हैं। यह एक ब्रीथ साउंड है जो कि तब सुनाई पड़ता है जब पेशेंट के एयरवे में बलगम का ऑब्स्ट्रक्शन हो जाता है, जैसे कि आप इस पिक्चर में देख रहे हैं। इसी प्रकार एक नॉर्मल हार्ट साउंड स्टेथोस्कोप से इस प्रकार का सुनाई पड़ता है। दोस्तों, अभी तक मैं जितना भी साउंड सुना रहा हूँ, कृपया आप जो है हेडफोन का इस्तेमाल कीजिए और इस साउंड को सुनिए, तभी आपको क्लियर सुनाई पड़ेगा। यदि कोई पेशेंट कंजेस्टिव हार्ट फेल्यूर से सफ़र कर रहा है तो उसके चेस्ट के लेफ्ट साइड में स्टेथोस्कोप को रखकर सुनने पर जो साउंड है वो दो प्रकार का सुनाई पड़ सकता है। पहला, यदि पेशेंट का पल्स स्लो है तो इस प्रकार का साउंड सुनाई पड़ेगा। और दूसरा, यदि पेशेंट का पल्स फास्ट है तो इस प्रकार का साउंड सुनाई पड़ेगा। यदि पेशेंट आर्टिक इनसफिशियंसी से सफ़र कर रहा है तो स्टेथोस्कोप से इस प्रकार का साउंड सुनाई पड़ेगा। यदि पेशेंट आर्टिक स्टेनोसिस से सफ़र कर रहा है तो स्टेथोस्कोप से इस प्रकार का साउंड सुनाई पड़ेगा। यदि पेशेंट माइट्रल रिगर्गिटेशन से सफ़र कर रहा है तो स्टेथोस्कोप से इस प्रकार का साउंड सुनाई पड़ेगा। यदि पेशेंट माइट्रल स्टेनोसिस से सफ़र कर रहा है तो स्टेथोस्कोप से इस प्रकार का साउंड सुनाई पड़ेगा। यदि पेशेंट माइट्रल वाल्व प्रोलेप्स से सफ़र कर रहा है तो स्टेथोस्कोप से इस प्रकार का साउंड सुनाई पड़ेगा। यदि पेशेंट ट्राइकस्पिड इनसफिशियंसी से सफ़र कर रहा है तो स्टेथोस्कोप से जो है इस प्रकार का साउंड सुनाई पड़ेगा। इसी प्रकार जब स्टेथोस्कोप को एब्डोमेन के ऊपर रखा जाता है तो एक नॉर्मल वोवेल साउंड इस प्रकार का सुनाई पड़ता है। यदि पेशेंट बोरबोरिगमस से सफ़र कर रहा है तो स्टेथोस्कोप को एब्डोमेन के एपिगैस्ट्रिक रीजन में रखकर सुनने पर इस प्रकार का साउंड सुनाई पड़ता है। यदि पेशेंट डायरिया से सफ़र कर रहा है तो ऐसे कंडीशन में स्टेथोस्कोप को एब्डोमेन के अम्बिलिकल रीजन में एंड इलियक रीजन में रखकर सुनने पर इस प्रकार का साउंड सुनाई पड़ता है। हाइपर एक्टिव वोवेल साउंड स्टेथोस्कोप से इस प्रकार का सुनाई पड़ता है। इरिटेबल वोवेल साउंड स्टेथोस्कोप से इस प्रकार का सुनाई पड़ता है। पोस्टऑप यानी सर्जरी के बाद स्टेथोस्कोप को एब्डोमेन में रखकर
सुनने पर इस प्रकार का साउंड सुनाई पड़ता है। इसी प्रकार दोस्तों यदि पेशेंट अल्सरेटिव कोलाइटिस से सफ़र कर रहा है तो उसके एब्डोमेन में स्टेथोस्कोप को रखकर सुनने पर साउंड जो है इस प्रकार का सुनाई पड़ता है। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। मैं आशा करता हूँ कि आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया होगा। यदि वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक कर दीजिए और शेयर कर दीजिए, और यदि आपने इस चैनल को सब्सक्राइब कर लिया है तो इंशाल्लाह अगले संडे सुबह 7 बजे फिर मैं आपसे मिलता हूँ। तब तक के लिए टेक केयर एंड धन्यवाद।